यार हम अपनी रानी को देने लगे हैं। कमेंट्स में एक भाई ने बताया था कि ये अपनी रानी को दें, जब वो बच्चा देगी ना तो दूध बहुत अच्छा उसका आएगा। तो अभी हम ये मार्केट से ले आए थे ये दवाई उनके कहने पे, उन्होंने कमेंट्स में हमें बताया था। तो अभी हम अपनी रानी को देते हैं मंडे में डाल के, तो फिर इंशाल्लाह बेहतर होगा। खोल ले तू, खोल चल ਹੁਣ एक प्याले ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾ ਇਹਨੂੰ, ਪਾ ਹੋਰ ਪਾ, ਚੱਲ ਇਹ ਹੁਣ ਵੰਡੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾ ਦੇ। चल बस लावने बाही में बस एवन्यू दे के रख दे, खा लेगी। इन्ना ना रोज़ जो वंडा पाएगा ना, रोज़ इन्ना उन्होंने पियाना है। एक हफ्ते की बोतल है, एक हफ्ते की दवाई है, एक हफ्ते की दवाई है, ठीक है। हाँ वह उन्होंने पाना है मई नू। अस्सलाम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? ठीक है यार, हम ना रानी को ठंडा दवाई देने लगे। अब देखते हैं रानी खाती है कि नहीं खाती। डाल तो ली हमने वीडियो में, तो अब देखते हैं ये रानी खाती है कि नहीं खाती। देखें जी, रानी को हमने ये रख दिया, खा रही है, रानी कितने शौक से खा रही है। यार कामयाब हो गए यार, फार्मूला हमारा फार्मूला कामयाब हो गया, कितने शौक से खा गई है रानी। बादशाह को हमने सादा वाला डाल दिया, दवाई वाला इसको डाल दिया रानी को, कितने शौक से खा गई है। माशाल्लाह माशाल्लाह। हाँ जी बादशाह, क्या हाल है? तुम्हें भी डाला, तुम भी खा रहे हो? बहुत बदतमीज हो गया तुमसे तो मैंने बात ही नहीं करनी, तुम मारते हो। ये देखिए जी, रानी ने खा लिया सारा, और ये अच्छा सलामत लगे हुए अभी तक। इनको मैं यार नेस्टिंग नहीं कर रहा, जब नेस्टिंग करूँगा ना इनकी तो फिर ये बहुत ज़्यादा अच्छे लगेंगे। अभी गर्मी का जोर ज़्यादा है, तो मैं सोच रहा हूँ कि अभी नेस्टिंग ना की जाए, क्योंकि गर्मी का जोर ज़्यादा कम होना, फिर इनके वो नेस्टिंग की जाएगी, फिर ये अंडे वगैरह देंगे ना, फिर इसके बच्चे निकलवाएंगे हम। अभी फ़िलहाल मैं नहीं कर रहा, क्योंकि अभी देखें ना सूरज देखें कितने तेज़ है, और मेरे पसीने का हाल देखें क्या हो रहा है। अभी फ़िलहाल नहीं मैं कर रहा, जहाँ नेस्टिंग आएगी तो फिर इंशाल्लाह ना मौसम बेहतर होता है, तो फिर इंशाल्लाह इसकी नेस्टिंग करते हैं। इनका भी कोई डायनासोर्स का भी कोई ना बनाते हैं यहाँ पे टब वगैरह, ताकि ये उसमें ना ज़रा रेस्ट कर लें, क्योंकि ये ना उस पानी में जाते हैं, ये जो रानी और राजा का पानी है ना, ये इसमें जाते हैं, तो ये गंदा करते हैं पानी। तो इसको ना यहीं पे सोच रहा हूँ कि इधर कोई डिगिंग कर देंगे, जिसकी वजह से ये उसमें नहाती रहेंगी चुप करके। यहाँ पे ना, जहाँ पे खड़ी है नहीं, यहाँ पे डिगिंग कर देंगे, तो पैसे लग रहे हैं छिड़ते हुए। कितनी प्यारी कोको लग रही है। सुबह सुबह छेड़िया कर यार ना, कितनी प्यारी लग रही है, ये कितनी प्यारी लग रही है। वाइट सी चीज़ हो रही है हमारे, ये छोड़ दी हमने कहा था कल छोड़ेंगे, लेकिन कितने प्यारे लग रहे हैं। तो इन्होंने फिर एक फड़ेगा, फड़ के बंद करेंगे, आप ही चले जाने हैं। ये हमारा शरारती मुर्गा आ गया बाहर, शरारतें करने चेक करने। कैसे मुर्गे हमारे इंजॉय कर रहे हैं, मुर्गे भी तो छोड़ा है, और ये भाग दौड़ रहे हैं। देखें ये वाइट वाला मुर्गा किधर चला गया, और देखें गाड़ी के अंदर फंस गया जाके, ताकि मुझे पकड़ ना सके। हाँ जी, तुम्हारा भी नया घर बना दें। तुम दोनों का नया घर बना दें। किधर बनाए? अस्सलाम शेक हैंड। जिसको ना आदत पड़ गई है, ये लेट के कहते हैं शेक हैंड करो, कंधा बच्चा गिर नहीं, गिर जाएगा ये नीचे। अपनी बेगम की हिफाजत करने के लिए अंदर आ गया ये दोनों।
इसकी बेगम अंदर गई है और वो जनाब पीछे से आ गया हिफाजत करने कि वो बाकी इनको मार रहे हैं मुर्गियों को ना, उनको मार रहे हैं ये कि अंदर नहीं आना इनको। हाँ ये चूज़े अंदर जा रहे थे, उसको कहते हैं अंदर नहीं जाना। हाँ जी ठीक हो, ठीक ठाक हो। ये दोस्तों आपको दिखाते हैं ये गांव में पानी लगाने का तरीका। यहाँ से पानी आ रहा है, इधर से ये जा रहा है, ये देखें ये हमारा है और ये उनको उसको लगा। और ये परिंदे देखें कितने प्यारे लग रहे हैं, मैं आपको फोकस करके दिखाता हूँ। ये देखें कितने प्यारे जो लग रहे हैं बैठे हुए। पिंड की क्या ही बात है यार, गांव की क्या ही बात है। देखिए कितने प्यारे लग रहे हैं। पता नहीं आपको अब कैमरे में कैसे नज़र आ रहे हैं, लेकिन हकीकत में तो बहुत प्यारे लग रहे हैं। बड़ा प्यारा ब्यूटीफुल व्यू लग रहा है। पता नहीं अब आपको नज़र कैसा आ रहा है, ये व्यू नज़र कैसा आ रहा है। लेकिन ये देखें ना, ये देखें ये सारे परिंदों से भरा हुआ है। ये यहाँ पे पानी लगा हुआ है, ये सारा पता नहीं इसमें से क्या ढूंढते हैं, खाना मिलता है इन्हें, क्या मिलता है बदहाल ये सारा ना, और खा रहे हैं, बैठे हुए हैं इसके अंदर। ये देखें पानी देखें लगता हुआ, कितना ज़बरदस्त व्यू है यार। देखिए नसीर भाई ये घास उतारने लगे हैं सारा, और यहाँ पे दोबारा इसको साफ़ करके ना यहाँ पे सोच रहे कोई पौधा शौधा लगाएं। आप लोग कमेंट्स में बताएं यहाँ पे कौन सा लगाएं। वैसे ये तो मरीक बेल है, तो यहाँ पे बताएं क्या लगाएं हम। ये देखिए नसीर भाई वो कर रहे हैं, उसे साफ़ कर रहे हैं। यहाँ पे बताएं आप क्या लगाएं। दोस्तों हमने यहाँ से घास उतारा है और ये देखें हमें 2 पौधे मिल गए। इसको हमने उखाड़े क्योंकि ये बड़े अच्छे निकलेंगे पौधे, गॉड गिफ्टेड हैं। ये भी निकल रहे हैं, ये देखें, ये देखें, ये देखें, देखें ये और ये तो हमने लगाया था ना, ये वाला जो है, ये वाला तो हमने लगाया था। किधर गया ये वाला, ये देखें माशाल्लाह ये भी बड़ा हो गया। ये वाला ये तो हमने लगाया था, ऐसे अच्छे हो जाएंगे, छाँव बन जाएगी। इधर 2-3 रखते हैं हो रहे हैं तो अच्छे हो जाएंगे इंशाल्लाह। यार ये देखें कितने ज़्यादा बुलबुल के बच्चे आके बैठ गए हमारे यहाँ पे। ये देखें ये बुलबुल के बच्चे आके बैठ गए। ये देखें ये सारी दीवार पे बैठ गए। ये देखें सारी दीवार पे आके बैठ गए। ये सारे कितने प्यारे लग रहे हैं यार। यार हमने ना इसके साथ ना इसकी बेगम ढूंढनी है, इसकी चारे की सारी बेगमें अल्लाह को प्यारी हो गई हैं, अकेला रह गया। हमने ना इसकी बेगम ढूंढनी है। किसी दिन मार्केट जाते हैं, इसकी बेगम ढूंढ के लाते हैं। यार ये अकेला अकेला फील करता है ये, और हमारा मुर्गा नो हो गया। अभी ये नए पर नहीं आ रहा है, तो इसके साथ इसकी ना साथी ढूंढ के लानी है। बोर हो गया मुर्गा हमारा अकेला। गर्मी इतनी ज़्यादा है कि वो पानी के लिए ठंडी जगह ढूंढ रहा है। कोई नहीं, गर्मी थोड़ी सी रह गई है, बाद में इसकी बेगम ढूंढ के ना इसकी नेस्टिंग कर देंगे ताकि ये सुकून से रह सके। लो राजा वही बादशाह नाम पे जानता है यार ये अपना। गंदे बच्चे, हम गंदे बच्चे खाना खा रहे हो। ये ना दादी लगता है इससे, क्योंकि आजकल बहुत शरारती हो गया है। कोई पता नहीं लगता इसका क्या करने लगा। देखा अब आंखें देखे कैसे खा रहा है, बहुत शरारती हो गया आजकल। इसका कोई पता नहीं लगता ये क्या करेगा। ये मिनट में इधर आ जाता होता है। ये देखें आ गया ना, शरारतें नहीं करनी, शरारतें नहीं करनी, खाना खा। आ रहा नहीं, क्या हाल है तुम्हारा, ठीक हो? इधर आ गया। वो तो भाई डर लगता है इसे, बादशाह से अब डर लगना शुरू हो गया। भाई मारता है, इसको कोई पता नहीं लगता कब मारे कब मारना शुरू हो जाए। इसे डर लगता है। देखा कैसे एक्टिंग होता है, देख रहे हैं? इसको फुल देन है कि मेरे पास है वो मारूं।
तो दोस्तों ये थी आज तक की हमारी वीडियो। आप लोग यार कमेंट से नहीं करते, आप लोग हमें कितनी सजेशन दें मुझे कि क्या कौन कौन से जानवर लाएँ। आप लोग कमेंट्स ही नहीं करते, ना बताते हैं। तो आप मिलते हैं इंशाल्लाह कल एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।